दोस्तों, महेंद्र सिंह धोनी जैसा महान कोई नहीं ग्राउंड स्टाफ के साथ कवर हटाने लगे धोनी, जिसे देखकर हर कोई दंग रह गया। जी हां दोस्तों, आपको बता दें 2023 के आईपीएल फाइनल में बारिश की वजह से खलल पड़ गया है। हालांकि ग्राउंड स्टाफ इस पर बहुत मेहनत कर रहा है, लेकिन जब तक बारिश बंद नहीं होती मैच शुरू नहीं किया जा सकता। ऐसे में ग्राउंड की खराब हालत को देखते हुए महेंद्र सिंह धोनी ग्राउंड पर पहुंच जाते हैं और ग्राउंड स्टाफ के साथ मिलकर कवर बिछाने लगते हैं। महेंद्र सिंह धोनी को ऐसा देखकर सभी लोग काफी तारीफ कर रहे हैं। धोनी की इस दरिया दिली को देखते हुए पूरा स्टेडियम धोनी धोनी के नारे लगाने लगा। अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी के फैन हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।